तो फाइनली गाइस पोको ने आज इंडिया में एक नया स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया, पोको M7 5G। और हम इस फोन को पिछले कुछ दिनों से यूज कर रहे हैं, तो टेस्ट वगैरह हमने सब कुछ इस फोन का अच्छे से कर लिया। आज की वीडियो में इस फोन की अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू करेंगे कि फोन कैसा है। फोन आपको 10,000 से कम कीमत में देखने को मिल जाएगा। फोन की एक्चुअल प्राइस क्या है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग चेक कर लेना। बाकी फोन के अंदर क्या फीचर देखने को मिलते हैं, डिस्प्ले कैसी है, डिजाइन कैसा है, बैटरी बैकअप कैसा देखने को मिलता है एंड परफॉर्मेंस कैसी है 10,000 के अंदर, वो सब आपको आज की इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो अगर आप एक नया फोन लेने का प्लान कर रहे थे 10,000 के अंदर, तो क्या ये फोन आपको लेना चाहिए या नहीं, सब आपका इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक शेयर करके जाना। अनबॉक्सिंग की बात करें तो बॉक्स के अंदर सब कुछ मिलेगा, बस कवर को छोड़ करके। बिल्ड और डिजाइन की बात करें तो देखो फोन देखने में कुछ ऐसा लगता है। अब डिजाइन किसी को पसंद आएगा, किसी को नहीं, क्योंकि हर एक यूजर की जो चॉइस है वो अलग अलग होती है। मेरे पास ये फोन ब्लैक कलर के अंदर है, 2 और कलर इस फोन के मिल जाएंगे। बाकी कलर्स आप अपने हिसाब से चूज कर रहे हैं जो आपको पसंद लगे। बाकी फोन ड्यूल डिजाइन के साथ आता है। फोन की जो बैक साइड है उसमें मैटिक फिनिश है एंड हाफ साइड में आपको ग्लॉसी फिनिश मिलेगी। जो ग्लॉसी फिनिश है उसके फिंगरप्रिंट के निशान, डस्ट पार्टिकल थोड़ा जल्दी आते हैं, तो बार बार आपको फोन साफ करना पड़ेगा। बाकी वेट बैलेंस पोको ने अच्छे से मैनेज किया है, ग्रिप वगैरह काफी अच्छा बन जाता है। फोन का वेट 205 ग्राम के आसपास है और 8.2 mm की थिकनेस के साथ आता है। बाकी फोन जो बॉक्सी डिजाइन के साथ है तो हाथ में ग्रिप वगैरह अच्छा बन जाता है। बिना कवर के भी यूज करोगे तो फोन हाथ से फिसलता नहीं है। बाकी बिल्ड अच्छी है, इस फोन को बनाने में जो मटेरियल पोको ने यूज किया अच्छी क्वालिटी का किया है। अब डिजाइन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये डिजाइन पसंद आएगा कि नहीं। मुझे तो बढ़िया लगा, आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताओ। इस फोन में 2 सिम कार्ड और 1 मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हो। सिंगल स्पीकर है और हेडफोन जैक का गड्ढा भी मिलता है। बाकी स्पीकर क्वालिटी कैसी है चेक कर लो। स्पीकर क्वालिटी ठीक ठाक है, ज्यादा लाउड भी नहीं है और ज्यादा कम भी नहीं है। बट हाँ, इस प्राइस सेगमेंट के अंदर अगर पोको ड्यूल स्पीकर दे देता तो मजा आ जाता। इस फोन में 5160 mAh की बैटरी है और बॉक्स में 33 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है, जबकि फोन जो है वो 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। आराम से ये फोन 1 से 1.5 दिन का बैटरी बैकअप दे देता है। और जब मैंने फोन को पूरा फुल चार्ज किया इसके 33 वॉट के चार्जर से, तो फोन को पूरा फुल चार्ज होने में 60 से 17 मिनट लगे। साथ में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जिसकी स्पीड ठीक ठाक है। कनेक्टिविटी भी ठीक ठाक है, वाईफाई 5 का सपोर्ट है, ब्लूटूथ वर्जन 5.4 को सपोर्ट करते हैं, IPv2 की रेटिंग है, FM रेडियो को सपोर्ट करते हैं और 13 5G के बैंड का सपोर्ट है। जब मैंने जियो की एयरटेल की सिम लगाई और जब स्पीड टेस्ट किया तो अच्छी स्पीड दोनों सिम में मिल जाती है 5G की। सामने 6.8 इंच की HD+ आई कंफर्ट वाली डिस्प्ले है, जिसमें मूवीज देखो या गेम खेलो आपकी आंखें खराब नहीं होंगी। अब बहुत सारे बंदे बोलेंगे भाई वाटर ड्रॉप नॉच है, तो हाँ यहाँ पर पोको इंप्रूवमेंट कर सकता था सेंटर पंच होल देकर के, लेकिन इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलेगी। बाकी डिस्प्ले में आपको वाइडबैंड L1 का सपोर्ट मिल जाएगा, तो Amazon Netflix जो कंटेंट है HD में स्ट्रीम कर सकते हो। YouTube के ऊपर 1080p में कंटेंट देख पाओगे और डिस्प्ले की जो क्वालिटी है काफी बढ़िया आती है। आप लोग मूवीज देखो, वेब सीरीज देखो, कलर्स वाइब्रेंस आते हैं एंड जो ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट का रेशियो उसको भी अच्छे से पोको ने एडजस्ट किया है। तो मूवीज देख रहे हो, वेब सीरीज देख रहे हो, आपको मजा आएगा। बाकी 600 निट्स की ब्राइटनेस, तो आउटडोर वगैरह में यूज करोगे तो फोन को तो अच्छी डिस्प्ले की विजिबिलिटी देखने को मिल जाएगी, वहां पर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी डिस्प्ले के चिन बैलेंस ठीक ठाक है, बॉटम साइड में हल्का सा बेजल है लेकिन वो आपकी व्यूइंग एक्सपीरियंस को खराब नहीं करेगा। टॉप में वाटर ड्रॉप नॉच है, यहां पर किसी को पसंद आ सकती है किसी को नहीं, वो तो भाई आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। बाकी डिस्प्ले क्वालिटी फोन की ठीक ठाक है। इस प्राइस सेगमेंट के अंदर ये पोको ने काम अच्छा किया है, लेकिन अगर सेंटर पंच होल देता तो और मजा आ जाता। सॉफ्टवेयर फोन में HyperOS 1 और Android 14 आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है, जिसमें कस्टमाइजेशन के कुछ फीचर्स तो देखने को मिल जाते हैं, लेकिन हाँ सॉफ्टवेयर के अंदर जो अनवांटेड एप्स वगैरह हैं, बुलवे वगैरह भर भर के देखने को मिलेगा, वो चीजें आपको अनइंस्टॉल करनी पड़ेगी और अनइंस्टॉल करने के बाद एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा क्लीन हो जाता है। बाकी इसमें आपको MI का डायलर देखने को मिलेगा, तो कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह आप लोग बिना अनाउंसमेंट के कर सकते हो, वो कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं होगी। बाकी फोन में 2 मेजर एंड्रॉइड की अपडेट और 4 साल तक सिक्योरिटी पैच की अपडेट मिलेंगे, तो यहां पर सॉफ्टवेयर सपोर्ट जो है पोको ने अच्छा दिया है। परफॉर्मेंस की बात करें जिसका आप सब लोग इंतजार कर रहे हो, तो भाई क्या देख रहे हो, फटाफट से वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो इस फोन में स्नैपड्रैगन 4 Gen 2 का प्रोसेसर मिलता है और वो भी इस प्राइस सेगमेंट के अंदर। भाई ये प्रोसेसर आपको 12 से 15,000 के फोन मिलता है, लेकिन यहां पर 10,000 रुपए के कम के फोन में आपको ये प्रोसेसर देखने को मिल गया। जब मैंने इसके अंतु स्कोर का टेस्ट किया तो 4,35,000 के आसपास इसके अंतु स्कोर निकल के आते हैं। ये बस 2.2 की स्टोरेज है,
LPDDR4X की रैम है, तो रैम मैनेजमेंट भी आपको प्राइस के सेगमेंट के हिसाब से बढ़िया देखने को मिल जाती है। बाकी बीजीएमआई जैसी गेम मैंने ट्राई की तो 40 FPS पर नॉर्मल कैजुअल गेम प्ले आप लोग इस फोन में कर सकते हो। बाकी डे टू डे लाइफ के अंदर भी जो फोन की परफॉर्मेंस है ठीक ठाक है, ऐप को ओपन करो क्लोज करो हर एक जगह अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। प्राइस सेगमेंट के हिसाब से परफॉर्मेंस ठीक ठाक देके रखी है। बाकी ऐसी कोई लैग वगैरह की प्रॉब्लम या हैंग वगैरह भी आपका फोन नहीं करेगा। एक फोन में कैमरा भी इंपॉर्टेंट चीज होती है फोटोज वगैरह वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड करने के लिए। तो इस फोन में 50 मेगापिक्सल का सोनी का कैमरा, 8 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, जिससे आप लोग डिसेंट फोटोज वगैरह क्लिक कर सकते हो। जो भी फोटो क्लिक करोगे देखने में अच्छे लगते हैं एंड क्वालिटी भी आप लोगों को डिटेलिंग वाइज अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब ये कुछ कैमरा सैंपल चेक करो जो मैंने इस फोन के बैक कैमरा से क्लिक किए हैं और फ्रंट कैमरा क्वालिटी भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। साथ में इस फोन के बैक कैमरा से आप लोग 1080p 30fps वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और फ्रंट कैमरा से भी 1080p 30fps जो वीडियो है वो रिकॉर्ड हो जाएगी। तो हाँ, वीडियो क्वालिटी भी ठीक ठाक आपको अच्छी इस फोन की देखने को मिल जाती है इस प्राइस सेगमेंट के अंदर। भाई कैमरा सैंपल आपके सामने जहां से आपको क्वालिटी का पता चल गया होगा। तो फाइनली दोस्त इतना इस वीडियो में। ये थी पोको M7 5G की अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू। फोन को यूज करने के बाद एक्सपीरियंस रहा, फोन में क्या चीजें हैं सब मैंने आपको बता दिया। बाकी फोन की प्राइसिंग वगैरह सब मैंने डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दो, वहां पर आप लोग चेक कर सकते हो। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।